श्रीमती भुपिंदर कौर वाइफ ऑफ सरदार सुरिंदर सिंह पिंड ढाडी कटवाल तहसील मुकेरी जिला हुशियारपुर की रहने वाली हूँ। मैनू एक दिन अचानक ही सुत्ती पई नूं चक्कर आने शुरू हो गए सी ते जिहदे नाल मेरे वोमिटिंग भी शुरू हो गई। मैं ज़्यादा अपने आप नूं घबरा गई सी। महसूस किया कि मैं अपने बचना नहीं है तो मैनू किते लै चलो। तो इन्होंने फिर एकदम ने सोचा कि मुकेरिया डॉक्टर हरजीत SS मैडिसिटी हॉस्पिटल हैगा उत्थे लैके चलते हैं। जो मैं इत्थे आई तो मेरी हालत उसलिए काफ़ी गंभीर सी तो इन्होंने मैनू ICU जो ले जाके मेरा ट्रीटमेंट शुरू किया तो उस तो 2 घंटे बाद मैंने थोड़ा अपने आप को रिलीफ मिल गई तो मैं सोचा कि मैनू आराम आ जाएगा। तो जो मैनू इन्होंने फिर मेरा ट्रीटमेंट शुरू करता अगले दिन तो मैनू इत्थों दे बहुत ही बेस्ट स्टाफ मिलिया तो बड़ी वधिया बिल्डिंग सी, बहुत वधिया मैडिसिन मिली तो डॉक्टर साहब का बहुत वधिया बिहेवियर सी जिन्हां करके उन्होंने इन्नी डीलिंग वधिया सी कि मैं खुश हो गई सी कि मैं इत्थों जरूर ठीक हो के जावांगी। एक द्वार है जिथे असीं डिगे ढट्ठे आउंदे हैं तो उसले मरीज नूं जां मुर्दे नूं एक जिस तरह सहारा हुंदा सोटी दा ते सानूं इन्हां दा एक सहारा मिल गया तो उसले सानूं इसदा सी कि शायद मैं रब दे घर ही पहुंचण वाली हां ते पर मैनूं नहीं मुर्दे नूं कहंदे हुंदे ना सहारा मिल जाए जां ओहदी बधी होवे ते इस तरह करके मैं बहुत ही वधिया मैनूं लग्गिया। तो मैनूं मैडमां ने भी बहुत वधिया कोऑपरेट किया। हर फैसिलिटी सी इत्थे मैनूं किसी चीज़ की दिक्कत नहीं आई तो मैं वधिया अपना इलाज करा के ते इत्थों जा रही हूँ।